अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, माय नेम इज़ हमज़ा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बर्ड्स लवर। व्यूअर्स, ये हमारे पिजन्स हैं और आज हमारी एक बैड न्यूज़ है कि दो हमारे शॉट्स हो चुके हैं, एक काला चांदा और एक लाल तोगा। बड़ी दूर से टुकड़ी आई थी लाल बंद घाघरों की, वो हमारे दो उठाकर ले गई है। अब तक कोई वापसी नहीं है, तकरीबन घंटे से ज़्यादा हो चुका है। तो मेरे ख़्याल में अब इनका आना मुश्किल है, दोनों का। वो गिर चुके हैं। कुछ कबूतर इसमें भी हमने नए छोड़े हुए हैं। एक ये लाल बनवादी के पीछे ये भूरा जा रहा है, ये नया पिजन है हमारा। तो वीडियो शॉर्ट्स बनानी है